अस्सलाम वालेकुम फुरकान भाई, ये देखें, ये डिस्पेंसर का बैक साइड है। ठीक है, इसके पीछे अगर हम बैक साइड आते हैं ना तो देखें, अंदर जालियों के अंदर देखें, ये दो दिए हुए हैं थर्मोस्टेट। इस थर्मोस्टेट के ऊपर देखें ये छिड़के बीच में, नीचे वाला जो है ना थर्मोस्टेट, इसके बीच में देखें ये बटन का एक हिस्सा दिया हुआ है। इसको प्रेस करना है अंदर से, यहाँ से कोई नोक वाली चीज़ जाली के अंदर डालिएगा। और ये दो थर्मोस्टेट है, इसके नीचे वाले थर्मोस्टेट के बीच में जो बटन है इसको प्रेस करना है, लेकिन प्रेस करते वक्त इसके अंदर से प्लग व्लग निकला होना चाहिए। ठीक है, दोबारा बता रहा हूँ, ये दो थर्मोस्टेट है, नीचे वाले थर्मोस्टेट के अंदर यहाँ से कोई चीज़ नोक वाली डालिएगा। और ये जो सेंटर में थर्मोस्टेट के सेंटर में जो बटन है पॉइंट, उसको पुश करिएगा।